हेलो फ्रेंड, आज है मेरे पास पल्सर 220 बाइक। इस बाइक में बहुत ही घटिया आवाज़ दे रहा है। देखिए दोस्तों, बाइक को स्टार्ट करके दिखाते हैं। आप लोग कमेंट में बताइए कि ये किस चीज़ का आवाज़ है और कहाँ से आ रहा है ये आवाज़। और नहीं भी पता है तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं इसका फुल वीडियो डाल दूँगा। देख लेना दोस्तों, और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।